जहां ऑल्टो और वैगनर जैसी सस्ती गाड़ियों में भी आपको दरवाजा खोलने के लिए अंदर एक प्रॉपर डोर हैंडल दिया जाता है, वहां पोर्शे आरएस जो कि 3 करोड़ की आती है उसमें अंदर हैंडल न देकर एक सस्ता सा स्ट्रैप दिया जाता है। जी हाँ, ये देखकर तो मेरा भी सेम रिएक्शन था। मतलब 3-4 करोड़ देने के बाद भी अगर अंदर बेसिक चीज ना मिले तो दिल तो टूटेगा ही। लेकिन ये सिर्फ पोर्शे में ही नहीं बल्कि लैम्बोर्गिनी हुराकन में भी दिया जाता है। अब सवाल ये आता है कि ये स्पोर्ट्स कार ब्रांड्स इतने पैसे लेकर भी ये चिंदीपना क्यों कर रहे हैं। देखिए, स्पोर्ट्स कार के लिए स्पीड काफी मायने रखती है। ऐसे में कहीं से अगर 10 ग्राम वजन भी कम होता है तो ये इनके लिए एक अचीवमेंट होती है, इसीलिए इन पर पेंट भी हल्का किया जाता है। और ऐसे में डोर हैंडल से एक्स्ट्रा वेट ही बढ़ता है, इसीलिए इनको हटा दिया गया। और सिर्फ इतना ही नहीं, पोर्शे आरएस में तो आपको लोगो भी मेटल का नहीं बल्कि नॉर्मल स्टिकर मिलता है। बाकी इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट